तो भाई दिल्ली और मुंबई में पोल्यूशन पहुंच चुका है एकदम चरम सुख पर। और ऐसे में सबसे पहले क्या किया जाता है, पटाखों को बैन, क्योंकि इसके अलावा तो हमारे पास कोई सॉल्यूशन ही नहीं है। चाहे पराली जलती रहे, चाहे गाड़ियों से धुआं आता रहे, चाहे इंडस्ट्रीज चलती रहे, अब पूरा साल इन लोगों को याद नहीं आता कि पॉल्यूशन है, गाड़ी चल रही है, पटाखे चल रहे हैं, न्यू ईयर हो गया, कोई और फेस्टिवल हो गया, शादी ब्याह हो गया, पार्टी हो गया, बच्चे का मुंडन हो गया, पटाखे तो चलते रहते हैं। लेकिन याद कब आएगा, दिवाली पर। तो मुझे ये चमन झिंगुर बिल्कुल ही नहीं समझ आते जो कहते हैं कि भैया अच्छा वो पटाखे बैन हो गए, दूसरे एनिमल जो हैं कुत्ते बिल्ली, उन लोगों को परेशानी नहीं होगी। अबे यही एनिमल लवर बाकी फेस्टिवल्स पे कहाँ चले जाते हैं जब उनकी ऐसी तैसी हो रही होती है।